हे गाइस, वेलकम बैक टू एक्सप्लोर ऑन व्हील। मेरा नाम है अमित। वेलकम बैक टू दी अनदर वीडियो। तो जी, आप लोगों ने अगर मेरी रूफ रैक की इंस्टॉलेशन वीडियो देखी होगी तो मैंने उसमें बताया था कि मेरे को एक प्रॉब्लम आ रही थी रूफ रैक के अंदर, कि उसके अंदर जब गाड़ी 50 से ऊपर चलती है तो मेरे को बहुत ज्यादा विंड नॉइज आ रही थी और एक अजीब सी हम नॉइज बनती है जो बहुत ज्यादा वाइब्रेट होकर बहुत ज्यादा तंग करती है गाड़ी को चलाते हुए। तो उसी का एक सिंपल सा DIY लेके आया हूँ, जिसके अंदर जो है ना, विंड नॉइज मेरी 90% से 95% बिल्कुल खत्म हो गई है। और गाड़ी हमने 120 तक भी टेस्ट करके देखी है और उसके अंदर मेरी कोई भी नॉइज नहीं आ रही है। तो चलिए पहले एक सैंपल दिखाता हूँ मैं आप लोगों को, जो मैंने टेस्ट करा था जब मेरी बिना किसी फिक्स के वो नॉइज जो बनती है उसको मैंने कैप्चर करने की कोशिश करी थी आप लोगों के लिए। तो पहले अभी ना मैं एक टेस्ट साइड लेने जा रहा हूँ जिसमें मतलब कोई भी बिना किसी विंड फैक्टर के कोई भी मॉडिफिकेशन करे जो नॉइज़ को कम कर सके, और देखते हैं कितनी नॉइज़ रिकॉर्ड होती है कैमरे के अंदर। और लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसको 50 से ऊपर चलाना पड़ेगा तभी फील होगी वो नॉइज़, वरना फील होती नहीं है। तो चलते हैं, कोशिश करता हूँ मैं 50 से ऊपर लेके जाने की, और उसके बाद जब वो हमलिंग साउंड आएगी ना, अलग ही पता लगता है। और सिर के ऊपर, कानों के ऊपर प्रेशर बढ़ता है उस आवाज़ का जो रैक की वजह से जनरेट हो रही है। तो एक छोटी सी लेते हैं राइड। अभी तो ट्रैफिक बहुत है तो मैं इतना हाई स्पीड नहीं चला पा रहा हूँ। बहुत ज्यादा यार या तो अभी मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ माइक को ऊपर लेके जाने की। ऐसे लगा है ना अंडरपास के अंदर कोई सुपर बाइक सी है। ये तो बहुत ज्यादा यार। और लेकिन अब मैं कुछ देखता हूँ 60 से नीचे आ रहा हूँ स्पीड। आप देखो 60 से नीचे जैसे आऊँगा ऑलमोस्ट खत्म होगी 60 से नीचे ना। अभी है थोड़ी सी है। 50 से नीचे बिल्कुल खत्म हो जाएगी। अभी 50 से नीचे आते हैं, देखते हैं होगी खत्म। 50 पे है, अब 50 से ऊपर जा रहा हूँ वापस, और 50 से ऊपर जाते ही वापस चल रही है चीज भी। हाँ, 50 से ऊपर जाते ही देखो आ गई वापस। तो अभी इसका सॉल्यूशन करते हैं और फिर देखेंगे। तो जी, अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ वो सॉल्यूशन जो मैंने किया है। तो जी बेसिकली ये सॉल्यूशन जो हमने किया हुआ है आप लोगों को दिख भी नहीं रहा होगा, लेकिन क्या है, जो ये फ्रंट पाइप होती है हमारी, इसके ऊपर हमने एक ना बंजील स्पायरल में लपेटी हुई है। अब होता क्या था, पहले जो डायरेक्ट विंड आती थी वो इस पाइप के ऊपर लगती थी और ऊपर से भी कटती थी और कुछ नीचे जाती थी। तो उससे होता क्या था, बहुत ज़्यादा नॉइज़ जनरेट हो रही थी। लेकिन अब हमने क्या करा, स्पायरल जो डाली है इसके ऊपर, इसकी वजह से जो हमारी विंड है ना वो डिस्टर्ब हो गई है। क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट लग रही है, यहाँ पे ऊपर लग रही है, यहाँ पे डायरेक्ट लग रही है, फिर ऊपर लग रही है। तो इसकी वजह से जो फ्लो है ना विंड का वो डिस्टर्ब हो गया है। बेसिकली जो फिजिक्स है ना बिहाइंड उसके, वो मैं आप लोगों को नहीं समझा सकता, बट उसमें भी ना अब लोचा हो गया है। उसकी वजह से हुआ क्या है, अब जो नॉइज़ बनती थी वो नहीं बन रही है। तो ये देखो लूज़ है, ऐसा कुछ हार्ड नहीं है। तो अभी मैं इसके ऊपर एक ब्लैक बंजी या ब्लैक कुछ लपेटने वाला हूँ। लेकिन आप लोग ऐसे ही एक बस सिंपल सा आपको लेना है, और ऐसे ही आपको किसी भी आपका रूफ बार है, रूफ रैक है, जहाँ पे भी आपको नॉइज़ आ रही है, आप इसको सिंपल ऐसे लपेट सकते हैं। तो इसको लपेटने से अब चेक करते हैं कि इसकी कितनी नॉइज़ आ रही है हमें, कितनी नहीं। तो चलिए फटाफट क्विक आपको टेस्ट साइड लेके दिखाता हूँ इसके ऊपर, और आपको पता लगेगा कि फिर कितनी नॉइज़ आ रही है और कितनी स्पीड तक हम इसको चला पा रहे हैं। तो जी अभी हम लोग चल रहे हैं 80 के ऊपर, और नॉइज़ आप देख लो कितनी है, क्या है। आप लोगों को थोड़ा देर मैं मॉनिटर करने देता हूँ नॉइज़ का, और फिर आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि जो हमने फिक्स किया है उसका कितना फ़र्क पड़ा है और कितना नहीं पड़ा है। तो जी अभी हम लोग चल रहे हैं 110 के ऊपर।
हम लोग है 120, जो कि मैक्स ड्राइविंग लिमिट रहती है कहीं पे भी। तो हल्की सी आवाज़ लग रही है 120 पे, बट 90 तक कोई भी आवाज़ नहीं है बिल्कुल भी। अभी मैं 90 पे क्रूज़ लगाऊंगा तो देखना आप लोग। तो ये मैंने लगा दिया है 85, 90 पे क्रूज़। तो इस छोटे से फिक्स का आप देख लो कितना फ़र्क पड़ा है अभी नॉइज़ के ऊपर। अभी थोड़ी देर और आप रिकॉर्ड करते हैं इस नॉइज़ को, यहाँ पे 90 पे कितनी आ रही है, लेकिन मेरे को कोई ज़्यादा फील नहीं हो रहा। जैसे कि पहले थी हमारी नॉइज़ वैसी ही है 90 के ऊपर, और रूफ रैक की वजह से एडिशनल नॉइज़ मेरे को कुछ भी नहीं लग रही है। अभी मैं छत की आप लोगों को नॉइज़ सुनाता हूँ। तो जी आई होप सो आपको ये छोटा सा फिक्स समझ में आया होगा। अभी तो ये टेम्परेरी है, अभी चलिए हम इस लोग को परमानेंट करते हैं, और परमानेंट कैसे करने वाले हैं वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो जी मैंने इस टेस्ट राइड के अंदर इसको 120 किलोमीटर तक चलाया था, केवल ये देखने के लिए कि कितनी नॉइज़ जनरेट हो रही है, या कितना मेरे को अभी भी जो कैबिन है वो लाउड फील हो रहा है। और मेरे पापा भी पहली बार ये रैक लगने के बाद बैठे थे गाड़ी के अंदर, और उनको और पहले विदाउट रैक जो बैठे हैं उनमें कोई भी डिफरेंस फील नहीं हुआ कि अंदर कोई नई जनरेट हुई है साउंड, या कुछ कैबिन है जो लाउड हो गया है। तो जो ये फिक्स है ना, ये बहुत सिंपल है, बहुत चीप है और बहुत कामयाब है। तो बस एक ही काम करना है मेरे को इसके ऊपर, कि कोई किलर वाली चीज़ है जो सिंपल इतनी ही मोटी हो। अच्छा एक चीज़ और, ये जितनी मोटी होएगी उतना ज़्यादा विंड को डिस्टर्ब करेगी, लेकिन आप पतली भी लगा सकते हो टाइम भी, मगर ज़्यादा कुछ नॉइज़ जनरेट हो रही है। कोई भी पतली सी वायर या कोई भी पतली सी रस्सी लेके आप लपेट दीजिए, ताकि आपकी एटलीस्ट कुछ टाइम के लिए जो विंड है वो डिस्टर्ब हो जाएगी और आपको नॉइज़ नहीं आएगी, जब तक आप कोई अच्छी रस्सी देख के इसको अच्छे से फिक्स ना कर दें। तो आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।